Om Shanti, good evening. Last night, eh? Wasn't it just Monday the other day? You arrived and now you have to... They say in the state of Gujarat, where Ahmedabad is, has a word called Aujo. And it's a Gujarati word. It's you say it to say hello and goodbye. It means come again. So I'm thinking of that as I see all of you sitting here. And Nalini Didi is one of the most unique souls that you will meet in this this retreat. Her parents were one of the original BK students in Bombay, as it was called then, in the 1950s, when the BKs began to open up small centres, very simple places. And in the west, northwest of the city, so not that far from the airport, is an area called Ghatkopa. And we were very fortunate to know her parents. And from memory, and Joe may confirm this, that Brahma Baba inaugurated this centre. And so there's been a lot of service going back to the original days of service in Bombay. And Nalini Didi has arrived, now coming. So fasten your seatbelt, sisters and brothers. This is the real deal in the yoga stakes. Om Shanti. आप सभी से मिलके बहुत खुशी हो रही है। I'm happy to meet all of you. आप सभी ने ज्ञान योग की सभी बातें सुनी। अब उन बातों को प्रैक्टिकल जीवन में कैसे लाना है और क्यों लाना है और उसके फायदे क्या होंगे हम शॉर्ट में उस पर सोचेंगे। All these days you heard the different concepts of knowledge, and now we will see how we can implement all those things in our daily life. ज्ञान जो है वो हमने अपनी बुद्धि रूपी झोली में भर लिया और याद का यानी मेडिटेशन जो सिखाया गया, अब हमें ज्ञान और योग इन दोनों का ही उपयोग जीवन के अंदर करना है। The knowledge that we heard, we have filled it in our intellects. Now we have to understand this knowledge and meditation and have to implement that in our day-to-day routine. Parampita Paramatma ne हम बच्चों को करनी पहले सिखलाई और करनी करने के पश्चात हमें कथनी करनी है, क्योंकि कथनी करने वाले करनी में नहीं होते हैं, इसलिए मीठे मीठे परमपिता परमात्मा ने हमें कहा कि पहले करनी करो और आपकी करनी ही औरों की सेवा करेगी, आपकी भी सेवा करेगी। The Supreme Father, the Supreme Soul has taught us how to perform elevated actions, and our actions itself will speak and inspire others. Because those who just speak and don't perform elevated actions, then it's a different thing. But now God has given us the knowledge how to make our actions elevated. ज्ञान से
यह तो आप सभी ने समझ ही लिया कि मैं एक आत्मा हूँ और परम पिता परमात्मा मुझ आत्मा के पिता हैं. You have understood that we are all souls and the father of us of souls is the supreme father, the supreme soul. लेकिन परम पिता परमात्मा वो भी विचित्र है, मैं भी विचित्र हूँ आत्मा, और मेरा जो उनके साथ स्नेहपूर्ण संबंध जो है वह भी विचित्र है. The Supreme Father is unique, I am also unique, and the relation and connection between us is also very unique. लौकिक में जो माता पिता होते हैं उनसे हमारा व्यवहार टोटल बॉडी कॉन्शियस में और बातचीत के द्वारा इंस्ट्रूमेंट्स को लेकर के होता है, लेकिन परम पिता परमात्मा के साथ हमारा जो संबंध और स्नेहपूर्ण जो भी वार्तालाप होता है वो भावनाओं का आदान प्रदान है. When we interact with our laukik physical parents, it's on the basis of body consciousness and it is the bodily connection and relationship. But when we speak to the Supreme Father, it's on the basis of our feelings. Kyunki Paramatma sthul vani se baatcheet nahi karta kyunki wo nirakar hai, usko apna koi sharir nahi, aur hum atmaon ko bhi अपना शरीर नहीं, इसलिए हम दोनों के बीच में एक निराला और बड़ा प्यारा संबंध और स्नेह है. The Supreme Father doesn't have the body of his own, is incorporeal, so he doesn't speak through these the voice, and we souls also don't are incorporeal, so the connection and relationship between the two points of light, the soul and the supreme soul, is very unique and it is based on the feelings. Ab is gyan ko aur yog ko jeevan mein kaise hum upyog mein layenge us vishay mein main aapko bhi bataungi. Now let's see how we can utilize this knowledge and yoga in our day to day routine. Jeevan ye ek prabhu ki taraf se mila hua वरदान है, एक गॉडली गिफ्ट है. द लाइफ दैट वी हैव रिसीव्ड इन दिस बर्थ इज अ गॉडली गिफ्ट, इज अ ब्लेसिंग फ्रॉम गॉड. इसलिए इस वरदान को हमें अति जतन के साथ, लगन के साथ, और प्रभु की दी हुई गिफ्ट है, इसीलिए बहुत प्यार से उस गिफ्ट को हमें संभालना है, अर्थात जीवन में चलना है. We have to take care of this life with a great love and enthusiasm because this is the godly gift that we have received. अब जीवन के अंदर बहुत सारी बातें, पॉजिटिव और नेगेटिव, सकारात्मक भी आएंगी, नकारात्मक भी आएंगी, और विरोधी भावनाओं का भी बहुतों के साथ, स्वयं के साथ, अन्य आत्माओं के साथ आदान प्रदान करना होता है. इन आर लाइव्स देर आर पॉजिटिव सिचुएशंस एंड नेगेटिव सिचुएशंस एंड देर कुड बी कॉन्फ्लिक्ट्स एंड मेनी अदर थिंग्स व्हेन वी इंटरैक्ट एंड कनेक्ट विद द पीपल अराउंड अस. और हर एक के जीवन के अंदर छोटी बड़ी सुखद घटनाएँ और दुखद घटनाएँ, सुखद परिस्थितियाँ, दुखद परिस्थितियाँ, ये सभी के जीवन में आता ही है. इन ईच वंस लाइफ देर आर हैप्पी सिचुएशंस एंड सिचुएशंस विच गिव्स अस सोरो. देर कुड बी देर आर वैरायटी ऑफ सिचुएशंस इन आवर लाइव्स. तो ऐसी परिस्थितियों में हमें अपने को भी संभालना है और हमारे साथ जो हमारे साथी हैं उन्हें भी कुछ मदद करनी है. ड्यूरिंग सच सिचुएशंस वी हैव टू टेक केयर ऑफ आवरसेल्व्स एंड आल्सो हेल्प अदर्स. कोई परिस्थिति, कोई घटना ऐसी होगी
जिसमें हमें बहुत कुछ बर्दाश्त करना पड़ेगा, सहन करना पड़ेगा, सामना करना पड़ेगा, परखना पड़ेगा, युद्ध करनी पड़ेगी, उसमें हमको विजयी होने का जुनून रखना पड़ेगा. Sometimes we have to tolerate, sometimes we have to face, sometimes we have to discriminate, and sometimes we have to fight back, and we want to be victorious over that situation. अक्सर करके यह जो depression, निराशा, उदासी, रोना, दुखी होना, चिंतित होना, न चाहते भी सोचों का बार बार negative रूप लेकर के आते रहना. Some people might be anxious, might be depressed, and they could be having a lot of negative thoughts and waste thoughts. They could be different things. तो हम नहीं चाहते हैं कि हम इस negative thoughts में रमण करते रहें. हम चाहते हैं हम हर परिस्थिति में मन से भी विजयी बने, हमारी दृष्टि जो देखे वो भी विजयी हो, हमारे कान जो सुने वो वही बातें सुने जो हम सुनना चाहते हैं, जो हम देखना चाहते हैं और जो हम करना चाहते हैं. परंतु शक्ति नहीं कि हम जो चाहते हैं वो हम कर सकें. वी डोंट वॉन्ट टू कंटिन्यू विद दोज नेगेटिव थाट्स. For that we have to take care of our organs. We don't want to look at the negative things and negative situations through our eyes, and we don't want to speak negative words, and we don't want to do negative actions. इसलिए यह जो राज योगा है वो योगा कर्मेषु कौशलम, ये संतुलन की एक क्रिया और प्रक्रिया है. द मेडिटेशन दैट वी आर लर्निंग ब्रिंग्स बैलेंस इन अवर लाइफ, परफेक्शन इन अवर कर्म. इट इन द स्क्रिप्चर्स इट इज सेड मेडिटेशन योगा ब्रिंग्स परफेक्शन इन एक्शंस. और ये मेडिटेशन हमें विजयी बनाता है, ये मेडिटेशन हमें सफलता प्राप्त कराता है, ये मेडिटेशन हमें वो उपलब्धियां कराता है जो हमने कभी भी मन में न सोची होगी, न स्वप्न में सोचा होगा. थ्रू दिस मेडिटेशन वी रिसीव, वी एक्सपीरियंस लॉट ऑफ सक्सेस इन डिफरेंट एरियाज ऑफ आवर लाइफ वेयर वी हैड नेवर थॉट ऑफ दैट वी कैन डू दिस इन आवर लाइव्स. सो impossible becomes possible through this meditation. आप सभी अपने जीवन के अंदर सदा हर्षित रहना चाहते हैं? Do you want to be happy in your life? आप सदा ये चाहते हैं कि मैं खुश रहूं, सुखी रहूं और मेरे द्वारा सभी खुश रहें, सभी सुखी रहें? Do you have this thought that you want to be happy constantly, and also I want to give happiness to others constantly? आप ये जीवन के अंदर चाहते हैं कि आप धन संपत्ति या जो भी आवश्यक पदार्थ हैं, वस्तुएं हैं, चीजें हैं, वो आपकी हो, परंतु आपका इतना अटैचमेंट न हो उसमें कि आप उनके बिगर चल न सको और परेशान हो जाओ. Acquiring wealth and acquiring physical facilities is one thing, but then when we get attached to all those things, then we are not comfortable and we are very anxious about that. आप स्वयं से और आप अपने मित्र संबंधियों से ऐसा प्यार करना चाहते हैं कि वो हमारे साथ हो या ना हो, हम उनको समीप महसूस करें और हम उनको सदा अपने साथ और अंग संग पाएं. एंड व्हेन वी इंटरैक्ट विद द पीपल और व्हेन वी हैव कनेक्शंस एंड रिलेशनशिप्स विद द फ्रेंड्स एंड फैमिली, डू यू वांट टू हैव अ कांस्टेंट हार्मोनियस रिलेशनशिप विद ऑल ऑफ देम?
And do you want to experience their presence even if they are not physically available, and have harmonious relationship in spite of not receiving what you want from them? आप कभी जीवन में अकेले नहीं हो, इस फीलिंग में आप चलना या जीना चाहते हो? Do you want to have that feeling that you are not alone in this world? तो ये जो बाबा ने सिखाया हुआ राजयोग है, ये सारी प्राप्तियाँ, ये सारी उपलब्धियाँ हमें योग से प्राप्त होती है, और इसीलिए आपने यहाँ मेडिटेशन सीखा. अभी आपको हर कर्म में कैसे उसको यूज करना है वो मैं शॉर्ट में बता दूंगी आपको. सो ऑल दीज थिंग्स यू कैन एक्सपीरियंस व्हेन वी हैव दैट कनेक्शन एंड रिलेशनशिप विद द सुप्रीम फादर एंड एक्सपीरियंस हिज लव एंड कनेक्शन विद हिम एंड देन वी कैन एक्सपीरियंस ऑल ऑफ दीज थिंग्स. जब आपको किसी व्यक्ति से घृणा होती है, नफरत होती है, या आपको दुश्मन की तरह वो व्यक्ति लगती है, तो उस समय आप उनको स्नेह नहीं कर पाते हो. तो ऐसी व्यक्ति को भी स्नेहपूर्ण दृष्टि देकर अपना मित्र बनाना क्या नहीं चाहोगे? If there is not so cordial relationship with the person and there is hatredness between these two people, but then do you want to make that harmonious, that relationship harmonious, and give that loveful drishti to that person and again connect with that person with that love? Iska matlab ye hai ki sabhi humko pyar kare, hum bhi sabhi ko pyar kare, हम भी खुश रहें, वो भी खुश रहें. उसके लिए हमें इस बात की स्मृति रखनी होगी कि गॉड फादर की जैसे मैं संतान हूँ, वैसे हम जिसको भी देखते हैं वो भी उनकी संतान है, अर्थात वो मेरा फैमिली मेम्बर है. We want love from everyone, and for that we have to share that love to others, and we want happiness and we have to share that happiness with others. And this can happen when we understand that I, the soul, is a God's child. In the same way, others also, all others also in front of me, they are also God's children. Abhi jo aapas mein hamare sambandh hai, मित्रों के साथ या ब्लड कनेक्शन वालों के साथ या व्यावसायिक क्षेत्र के या किसी भी क्षेत्र के, हमें उनसे कभी इंसल्ट फील होता है, कभी हमको अनरिस्पेक्ट फील होता है, कभी उनके कड़वे बोल हमें दुखी कर देते हैं, कोई ईर्ष्या करता है, कोई द्वेष करता है, तो उस समय हमें यह बात स्मृति में रखनी होगी कि हर व्यक्ति का ड्रामा में, इस बेहद ड्रामा के अंदर अपना अपना पार्ट है, और वो पार्ट प्ले कर रहे हैं, तो हम उस दृष्टि से उसको देखें. व्हेनेवर देयर इज सम नॉट सो कॉर्डियल रिलेशनशिप विथ योर फैमिली मेंबर्स और द ऑफ योर और योर कोलीग्स, or there is some hatredness, jealousy, or negative feelings and negative thoughts between them and you, then you can just remember one thing, that each one of us are playing our roles on this world drama stage. So they are also, that person is also playing his or her role on this world drama stage. इसलिए शॉर्ट में इतना सार ग्रहण कर लेना है कि जो कुछ भी हो रहा है वो अच्छा हो रहा है. पास्ट को हमें भुला देना है, भविष्य की चिंता नहीं, परंतु आगे बढ़ने के लिए चिंतन जरूर करना है, और प्रैक्टिकल वर्तमान में जो हो रहा है उसको देखते हुए हमें चलना है.
In essence, we have to understand that whatever is happening is very good, and we have to forget the past, put a full stop to the past, and not worry too much about the future. But we need to plan, but not worry, and at the same time, focus on the present time and then move ahead. Abhi hum apne param pita Paramatma ko yaad karenge, arthat उनके प्रति जितनी भी दिल के अंदर प्रेम की, प्यार की, प्रीत की जो भावनाएं हैं, वो हम उन भावनाओं को इमर्ज करेंगे, क्योंकि प्रभु के साथ का जो प्यार है वो एहसास का प्यार है, महसूस करना होता है. Now all of us will sit in meditation, and in this meditation we'll express our feelings of love, of respect with the Supreme Father, because the connection and relationship that we have with the Supreme Father is based on our feelings. Hum Prabhu se bhavnaon se baat karenge, apne vibrations, जो भी मेरे दिल के अंदर बातें हैं वो मैं उनके तक पहुंचाने की कोशिश करूंगी. सो वी विल स्पीक टू द सुप्रीम फादर ऑन द बेसिस ऑफ आवर थॉट्स एंड फीलिंग्स. क्योंकि कई बातें ऐसी होती हैं हम किसी को बता नहीं पाते, हम सहन भी नहीं कर पाते, हम बता करके रो करके हल्के भी नहीं हो पाते, और हम बहुत मूंझे हुए कन्फ्यूज़न में चलते रहते हैं, कहाँ जाएं, किसको कहें, किसको बताएं. तो परम पिता परमात्मा जिसने हमको मेडिटेशन सिखाया, वो कहता है, मीठे बच्चे चिंता मत करो, मेरे से बातें करो. मैनी टाइम्स वी कांट शेयर अवर फीलिंग्स विद ह्यूमन बीइंग्स, वी आर कन्फ्यूज्ड एंड मे बी दे वॉन्ट बी understanding our feelings, so at that time we can always speak our heart out to the Supreme Father, and he says, sweet children, whenever you're confused or whenever you're worried, speak to me, I'm always there for you. Bhale aapko main dikhai nahi padta, mere kaan nahi, aapko lagega main sunta nahi hu, mera mukh nahi, aapko lagega main kaise bolunga, aap kaise sunenge. लेकिन बाबा कहते हैं, मीठे बच्चे अब मुझे महसूस करो, शांति में बैठ के अकेले हो जाओ, प्रभु है और मैं हूँ और कोई नहीं. You might be thinking he is incorporeal, how will he listen to me, how will he speak to me, but then we have to experience his presence, and on the basis of our feelings we can feel him, feel his presence and have that relation and connection with him. Red light. To abhi sabhi aap meditation ke liye taiyar hain, प्रभु से बातें करनी हैं आपको. Now you have to speak to the Supreme Father. आपको भीड़ के बीच में भी स्वयं को अकेला, अकेला मीन्स प्रभु के संग, आप और प्रभु दो ही हैं और कोई नहीं है. Even while sitting amidst the crowd, I am alone with the Supreme Father. Have that experience. जिस भी संबंध से आप उनसे बात करना चाहो, आप वैसे उनसे बात करें, ये ना सोचें कि वो कैसा है, क्या है, वो जहाँ रहता है, वो स्थान कैसा है, ये कुछ भी बातें मत सोचो आप. लेकिन आप, हे परमपिता परमात्मा, मैं आपकी संतान, मैं आपको बहुत प्यार करती हूँ, करता हूँ, और फिर अपनी बातें शुरू कीजिए. जस्ट हैव दिस थॉट दैट आई एम द चाइल्ड ऑफ गॉड, एंड दैट चूज अ रिलेशनशिप दैट यू हैव वांट टू एक्सपीरियंस विद हिम, एंड देन स्टार्ट कन्वर्सिंग एंड कम्युनिकेटिंग विद हिम ऑन बेसिस ऑफ दैट पर्टिकुलर रिलेशनशिप.
ओम शांति. महसूस करिए आप अपने परम पिता परमात्मा के साथ बैठे हैं और समीप बैठे हैं. मैं अब आपके समीप बैठकर जो भी आपके पास गुण हैं, शक्तियां हैं, बल है, वो सब मैं एक प्रॉपर्टी के रूप में पाना चाहती हूँ. जस्ट सिटिंग नियर यू, I want to experience your knowledge, power, virtues and acquire them as inheritance. मैं जब भी याद करूं तब सिर्फ आप होंगे और मैं होंगी. आई वॉन्ट टू गिव एन इम्पॉर्टेंट प्लेस इन माई लाइफ, सो वेन एवर आई रिमेंबर यू आई एम एबल टू कनेक्ट विथ यू इजिली. मेरे लिए आप रखें समय भी मेरे लिए हो, आप भी मेरे लिए हो, बस सिर्फ आप मेरे लिए, मेरे लिए.
अकेला करेंगे, ना अकेला छोड़ेंगे। सदैव मेरी हर चढ़ती और उतरती परिस्थितियों में मेरा हाथ पकड़ के मेरा साथ देंगे और आप मेरे साथी बन कर के मेरे साथ रहेंगे। प्लीज़ डोंट लीव मी अलोन इन एनी सिचुएशंस। प्लीज़ होल्ड माई हैंड इन एवरी स्टेप ऑफ माई लाइफ एंड बी माई कंपेनियन। क्योंकि आप ही एक ऐसी हस्ती हैं जो कभी दुख नहीं देगी। कभी अशांति में मैं रही तो मुझे शांति प्रदान करोगी, कभी मुझे आपसे धोखा भी नहीं मिलेगा और मैं कभी भी किसी भी गलत रास्ते पर नहीं जाऊंगी। यू आर द वन हु ऑलवेज गिव्स मी हैप्पीनेस, यू आर द वन हु गिव्स मी पीस इन माय पीसलेस लाइफ एंड यू आर द देखते हुए ना देखूं, सुनते हुए ना सुनूं, क्योंकि जिसको भी देखूं, जिसको भी सुनूं, संशय बना रहता है कि कभी ना कभी कहीं ना कहीं से धोखा होगा। प्लीज़ गिव मी अ प्लेस इन योर हार्ट एंड आई ऑल्सो इनवाइट यू टू बी सीटेड इन माई हार्ट थ्रोन and also be in my eyes constantly so that wherever I see, whomever I look at, I just experience your presence. आपके हाथ में हाथ रखते हुए मैं इस जीवन की राहों पर चाहे कैसी भी परिस्थिति आए, कैसी भी परीक्षाएं आए, मैं सामना करने में सक्षम रहूंगी यदि आप मेरे साथ हैं तो। हो गया उसमें भी कल्याण था और आगे जो कुछ भी होगा वो और अच्छा होगा। I will always remember one thing, whatever is happening is very good, whatever has happened is very good
and whatever is going to happen will be very, very good, and there's benefit in everything. ओ मेरे प्यारे पिता, ओ मेरे प्यारे मित्र, मैं तुमको बहुत चाहती हूँ, बहुत प्यार करती हूँ, बहुत याद करती हूँ और सदा याद करती रहूँगी और आपकी यादों में जीवन व्यतीत करूँगी. हो माई फ्रेंड, हो माई कंपेनियन, आई विल लव यू एंड आई विल कंटिन्यू टू लव यू थ्रू आउट माई लाइफ. And I will always remember you. सिर्फ प्रभु प्रेम में स्वयं को डुबो देना है. Just have to experience. महसूस करो आपको वो गले लगा रहा है और आपको बहुत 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 प्यार कर रहा है. Experience that God is hugging you and also giving lots and lots of love. अब शांति से उस प्यार को महसूस करो. मेरे परम पिता परम, सो एक्सपीरियंस दैट लव. मेरे परम पिता परमात्मा सदाशिव निराकार, परम पिता परमात्मा.